तो गाइस क्या आपको पता है कि हमारी फ्री फायर गेम वो कौन सा स्कोप है जो किसी बंदे को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। गाइस ये स्कोप इतना गंदा है कि कहीं बिना स्कोप के भी हो तो ये स्कोप नहीं लेगा। सब कुछ बताना, लेकिन उससे पहले शॉर्ट्स का एक लाइक का चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट जरूर कर लेना। तो गाइस उस स्कोप का नाम है थर्मास्कोप, जिसे फ्री फायर के ज्यादातर बंदे उठाते तो क्या उसे देखते तक नहीं है। आप ये स्कोप लेते हो तो मुझे कमेंट में बताओ।